एक्शन विल बी टेकन विद इन फ्यू मिनट्स। आपका जो भी डिमांड है वो हम पूरी करने की कोशिश कर रहे हैं। हमारा पैसा और हेलीकॉप्टर का क्या हुआ? आप थोड़ा जल्दी कीजिए। And very soon for fulfilling your demands, हमारे जो सारे सीनियर ऑफिसर्स हैं आपके डिमांड को पूरे करने में लगे हुए हैं। तब तक प्लीज सारे लेडीज और चिल्ड्रन को छोड़िए। थोड़ा जल्दी कीजिए वरना हम ये प्लेन को क्रैश कर देंगे। ऐसा मत कीजिए, बहुत सारी जिंदगियां हैं वहाँ पर और हम लोग आपके डिमांड को फुलफिल करने के लिए सरकार से और अपने सीनियर ऑफिशियल से लगातार बातचीत में लगे हुए हैं। रोज में मत ही हूँ। बनाया है, एक सिस्टम बनाया हुआ है कि कैसे कैसे अगर कोई ऐसी एंटी हाईजैकिंग हो जाती है, सपोज़ कोई हाईजैकिंग करता है, मतलब एफर्ट्स कोई करता है, तो उसको कैसे मतलब टैकल करना है, हैंडल कैसे करना है सिचुएशन को। तो उसी के लिए हमने आज मॉक एक्सरसाइज किया था। इसके लिए आज हमने मॉक एक्सरसाइज किया और उसमें एक क्योंकि एयरक्राफ्ट में तो हमारे पास आदेश है कि कोई भी आप एयरलाइंस का कोड या कोई भी एयरलाइंस का नाम लिए बगैर आपने एक्सरसाइज करना है, क्योंकि अगर हम कोई रियल में नाम लेंगे तो उससे कोई मैसेज गलत जा सकता है। तो इसी के तहत हमने एक हमारे पास यहाँ पे बसेस हैं अंदर पैसेंजर्स के लिए, तो उसी को हमने जो है फ़्लाइट में जो है कन्वर्ट किया कि भाई हमारी फ़्लाइट होगी। तो इनफैक्ट वो जो हमने जो सीन क्रिएट किया था कि भाई एक प्लेन जो है वो कलकत्ता से चलेगा एंड इट विल गो टू दी हैदराबाद। तो इन बिटवीन जो क्रू है, प्लेन टुक ऑफ एट 9:45 फ्रॉम कलकत्ता। सो व्हेन इट वाज इन मिडवे में जो हमारे जो क्रू स्टाफ था उन्होंने देखा कि दो लोग जो है एयरक्राफ्ट में देवर कैरिंग सम ऑब्जेक्शनेबल आइटम्स लाइक जैसे कुछ थ्रेटनिंग करने के लिए। सो उन्होंने इमीडिएटली जो है पायलट इन कमांड को रिपोर्ट किया कि कुछ ऐसे संदिग्ध लोग लग रहे हैं। तो इमीडिएटली जो पायलट इन कमांड था उसने जो है, बिकॉज सिंस प्लेन ओरिजिनेटेड फ्रॉम कलकत्ता, तो उन्होंने एटीसी को कांटेक्ट किया कि भाई ऐसे ऐसे प्लेन को जो है हमें लैंड करना है, देयर इज़ सम एक्टिविटीज़ इनसाइड। तो बट जो हाईजैकर्स थे वो समझ गए, तो उन्होंने बोला नो नो प्लेन विल नॉट लैंड हियर एंड दे ऑब्जेक्टेड एंड प्लेन फाइनली लैंडेड हियर एट झारसुगुड़ा, बिकॉज उसमें फ्यूल भी नहीं था ज़्यादा जाने के लिए, जस्ट लाइक आपका कंधार जैसे कंधार। हाँ, सो इट कुड नॉट गो, तो उसमें जो है फ्यूलिंग कम था, तो इट लैंडेड झारसुगुड़ा। जब झारसुगुड़ा में उसको लैंड कराया गया तो वी हैव वन आइसोलेशन बे। इस तरह के केसेस के लिए उनको बिल्कुल आइसोलेट कर देते हैं प्लेन को, ताकि अगर मान लो कुछ प्लेन में हो जाए बाय द वे तो दूसरा प्रॉपर्टी को लॉस ना हो। तो उसको एयरक्राफ्ट को इमीडिएटली जो है हम पार्किंग स्टैंड पे ना ले जाके हम जो आइसोलेशन बे पे ले जाते हैं, और एक जो है जो एयरड्रोम कमेटी है उसको एक्टिवेट किया जाता है। उसमें जो हमारे डीएम साहब जो है चेयरमैन हैं, आई एम दी कन्वीनर, और जो दूसरे और सदस्यगण हैं उसके, उन सबको जो है इमीडिएटली कॉल किया जाता है। एंड देयर इज़ वन एंटी हाईजैकिंग कंट्रोल रूम इस पर्पज़ के लिए स्पेशली बनाया गया है, जो कि एटीसी ब्लॉक में हमारे जहाँ पे हमारी टावर है, तो वहाँ पे हमारा जो एंटी हाईजैकिंग कंट्रोल रूम बना है। तो वहाँ पे तुरंत सब लोग एकत्रित होते हैं उसमें और सिचुएशन को भांपते हैं कि पायलट जो है कन्वर्सेशन कर रहा है अपना, जो भी उसमें आतंकी घुसे हैं, हाईजैकर घुसे हैं, उनकी क्या डिमांड है। तो वो सब चीज़ें फिर टावर से बात होती है, कंट्रोल टावर से बात करता है, और टावर वाला जो है फिर अगर लगता है कि मैटर अगर जो है स्टेट गवर्नमेंट को या सेंट्रल गवर्नमेंट को पर्टेन करता है, तो जो उस टाइम हमारे डीएम साहब होते हैं, ही टेक्स द डिसीजन, कॉल उनको लेना होता है उसके ऊपर, ही इज़ द डिसाइडिंग अथॉरिटी। तो जब वो प्लेन लैंड कर गया तो उसको वहाँ पे लेके गए आइसोलेशन बे पे। तो उसके बाद जो हमारा स्टैंडर्ड प्रोसीजर है कि उसको जो है हमारी जो क्यूआरटी टीम है पुलिस की, उसको जो है चारों तरफ से घेर के रखेगी। हमारे पास में जो दूसरे और भी जैसे हमारी दूसरा सिस्टम होता है कि जो भी हमारा रनवे है उसको ब्लॉक करना होता है दोनों तरफ से, ताकि जो प्लेन है वो वहाँ पे ज़बरदस्ती उड़ने का प्रयास ना करे। तो इसलिए जो है एयरक्राफ्ट के जो है दोनों तरफ रनवे पे हम लोग अपना जो है हमारा जो क्रैश फाइट टेंडर उसको हम पोजीशन कर देते हैं। तो इस तरीके से ये हम पूरा एक एक्सरसाइज है और उस एक्सरसाइज के तहत ही आज ये सारा कार्यक्रम किया।